Hi, Tube. Okay, if you all are done with the pictures, may I start? Okay, good afternoon, everyone. I would like to welcome you on behalf of Mayur Suitings. So Mayur Suitings is amongst one of the only brands that has been around for over 3 decades. I'm sure all of us have grown up knowing about the brand, remembering the jingles, remembering all those commercials that Mayur has put up. And it has also been adorned by all these superstars like Shah Rukh Khan, Sehwag, and Mr. Salman Khan as well. So, you know, it's really hard to forget a brand like that. Moving further, we are here for a press conference today where we're launching this new AV, this new commercial, where we're also launching our new face of the brand, which is Mr. Nawazuddin Siddiqui. So, today with us, we have here Mr. Riju Jhunjhunwala, who's the young managing director of our brand. He's got this group turnover of over 7,000 crores, and he's the man behind the brand. He's the one who's got the vision, he's the one who's put this whole thing together, he's got this whole idea, this campaign together. So I would like to request him to come here and speak a few words for us to begin with. Nawazuddin Saab, Arun Kapoor and his team, I'd like to welcome you all to this press conference for launching Nawaz Bhai for Mayur Suitings. Like she said, I mean, Mayur Suitings is one of the few brands that has been around for the last three. We sell in all the states. I mean, we have this unique thing that we're selling in all 29 states today, around 1,500 retailers. And the way retail is growing in this country, I think it's the right time for a brand, an old vintage brand like Mayur, to really reinvent itself and, you know, connect with the people. And for that, I think who better than an achiever like Mr. Nawazuddin Siddiqui. The brand has been around for 3 decades. We are mainly in the suitings and shirtings market. We've had people like Mr. Shah Rukh Khan, Mr. Salman Khan, Virendra Sehwag endorse us in the past. And the uniqueness of the brand has been that, you know, we've always gone after the achievers who really supplement the brand that we have over here. And like I said, no one better in today's day and age than Mr. Nawazuddin Siddiqui, who really embodies everything that our brand really stands for, which is, you know, connecting with the mass of India and perfection in whatever we do. The way he has the quality in his acting, I think we want to have the same kind of quality in our fabrics and the ready-to-wear that we plan to come out with soon. So again, I think Mr. Arun Kapoor and his team have worked very hard at, and Mr. Pradeep Sarkar from the Parinita, who the guy who directed Parinita, they've worked very hard at directing an AV for us. And I think we'd like to show it to the media today. And in coming days, we have to launch it across India. And we need your blessings and support, because I think in the next 24 months, we have a lot of big plans within the company for Mayur Suitings as a brand. We want to double the sales from what we are right now, and also get into you know, younger segments, the way things are changing. So once again, thank you all for, you know, taking the time from your busy schedules to come today. And I think you know, once you see the ad, once you see what we are trying to do with the brand, we'll have your support going forward. Thank you very much. Justice to every role that he's done so far. We have loved his performances, and not to forget the recent projects that he did, Batlapur, then the one that he did recently with Mr. Salman Khan, which was Bajrangi Bhaijaan. We have loved all these performances, and there are so many more to come. He signed these new projects with Mr. Amitabh Bachchan, with a couple of other, the director from Queen as well. So, Mr. Vikas Behel, I mean, some really great projects being in the pipeline. He is the most talented and the most promising rising star of the industry right now. So we're really pleased to have him associated with our brand. And I think let's move on further and watch this AV, this new commercial that we've made, which all of us have gathered here for today. Let's just bring it down. Oh! Oh my God, this is a nice line. Oh, butter, do. Thanks a lot. मुझे अपना आप देख के बड़ी खुशी हुई कि एक ऐसे प्रेस्टीजियस ब्रांड से जिसको हम, और बड़ी ख्वाहिश थी कि जब हम लोग देखते थे, क्योंकि अपने आप में स्टार की पसंद जो एक टैगलाइन है, मायूर स्टार्स की पसंद,
तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं फील होता है कि खुद को भी फील होता है कि यार तो ठीक है. आई थिंक जैसे पता है कि 3 टिकट्स हो चुके हैं और जैसे शाहरुख साहब ने किया इसको, फिर सलमान साहब और सहवाग. तो जब मुझे बताया गया कि इस तरह का वो है तो डेफिनेटली मुझे एक इस चीज की खुशी हुई कि कितना टाइम बहुत चेंज हो गया है. जैसे फिल्म मेकिंग का सिनेमा का टाइम चेंज हो रहा है, ऐसे ही हर फिल्म में एक चेंज आ रहा है, बहुत बड़ा चेंज आ रहा है. उस चीज को लेकर बहुत खुशी होती है कि चॉइस और चेंज की वजह से चॉइसेस जो बढ़ रही हैं, अलग अलग चॉइसेस जो आ रही हैं, उसकी वजह से बहुत खुशी हो रही है. और मैं बहुत ही प्राउड फील कर रहा हूँ कि मैं मयूर शूटिंग से जुड़ के एक प्राउड फील होता है कि हाँ, कि जो लिगेसी इन्होंने कायम रखी है पिछले 30 सालों से और वो आगे भी इसी तरीके से कायम है. आज प्रदीप सरकार, उनके साथ मेरा पहले से फिल्म करने का ड्रीम था, तो और ये एक ऐसा प्रोजेक्ट उनके साथ करने का मौका मिलेगा, ये भी बहुत बड़ी खुशी बात है. और डेफिनेटली मैं तो यही दुआ करता हूँ कि जो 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 लिगेसी कायम रखे वो आगे भी ऐसी रहेगी मयूर शूटिंग की. Thank you. We will now down for all of you. मुझे जैसे मैंने बताया कि मुझे खुशी इस बात की थी कि ये एक जो चेंज आया है ना, जैसे जैसे अभी बताया भी कि ये चूंकि स्टार्स की पसंद है जो इनकी टैगलाइन है, तो डेफिनेटली ऐसे टैलेंट को और ऐसी चीज को चॉइस करते हैं जो जो एक मास लेवल पे उन लोगों को पसंद किया जाता है और अपकमिंग टैलेंट होता है वो, तो इस चीज को लेकर बहुत खुशी हुई थी मुझे. शूटिंग शूटिंग के लिए तो उस दौरान लाइक कभी ऐसा सोचा था कि यू विल बी डूइंग दिस काइंड ऑफ? डेफिनेटली मैंने जब अपनी लाइफ में बचपन से देखा है कि पहला जो था शाहरुख साहब का था, उसके बाद सलमान साहब का था, तो अचानक से जब मयूर पड़ता है आपके ऊपर तो ढंग से ऐसा लगता है कि यार अरे ये तो शाहरुख सलमान करते थे, तो अब आप कर रहे हैं उसको, तो एक एक वो तो फैक्टर है, वो फैक्टर तो है ही. नवाज भाई, आलोक है. मेरा सवाल है कि पहले बोलते थे जैसे सलमान मयूर खान या शाहरुख मयूर खान, एक बार आपसे भी सुनना चाहेंगे जो नाम आपका दिया गया इस साइड में. नवाजुद्दीन मयूर सिद्दीकी. ये चेंज हुआ है जिस पल आपको ये अप्रोच किया गया था, तो आपके जहन में था कि कुछ ऐसी लाइन भी मुझे भी दी जाएगी क्योंकि ये इनका ट्रेंड रहा है? नहीं, वो ऑलरेडी वो उनका खुद का टैगलाइन है, जो जैसे शाहरुख मयूर खान और वो बीच में मयूर आता है, वो एक मार्क ट्रेडमार्क है वो. मेरे जहन में पहले से वो तो ऐसा ही होना है, ऐसा ही था. नवाज नवाज नवाज, माय क्वेश्चन इज टू यू. ये कहना भी अभी गलत नहीं होगा कि यू आर रिप्लेसिंग द खान्स नाउअडेज, बिकॉज पहले जो ऑफर्स अभी खान, यू आर द फर्स्ट फेवरेट, बिकॉज वेदर इज मूवीज कंसर्न, वेदर एंडोर्समेंट इज कंसर्न, या कोई भी एड शूट हो तो पहला नवाज का नाम आता है, बाकी बाद में. तो कैन यू से दैट ऑल्सो दैट यू आर रिप्लेसिंग खान्स नाउअडेज? रिप्लेसिंग खान क्या? नहीं, ऐसा कुछ नहीं. ये तो डिपेंड करता है कि आपके ये अरुण साहब के ऊपर बहुत डिपेंड करती है चीजें. Come on, Nawaz. You have done True Caller. There are so many ads that lined up with you. There are so many movies that have been lined up with you. So you are giving tough competition to Khans also and Bollywood actors. Competition किसी से नहीं. मेरा मुझे लगता है सबसे बड़ा competition मेरे खुद से ही मुझसे है. क्योंकि जब भी कोई नया कुछ project मिलता है तो उसको director या वो project जो लेके आते हैं वो किस level पे उसको सोच रहे हैं, उस लेवल तक पहुंचने का जो एक जद्दोजहद होती है, आई थिंक वो सबसे बड़ा स्ट्रगल होता है. मैं कर पाऊंगा वो या नहीं कर पाऊंगा, आई थिंक वो सबसे बड़ा स्ट्रगल होता है आपका. नवाजुद्दीन भाई, सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत बधाई. अखिलेश बात कर रहा हूं यहाँ पे.
जैसे अभी आपका नाम जोड़ा मयूर शूटिंग से, आप जुड़ गए, तो खान बंधुओं ने कहा मेरे अंगने में नवाजुद्दीन का क्या काम है? नहीं, ऐसा कुछ नहीं है कि उन्होंने कोई अपना आंगना नहीं बना रखा है। वो तो वेलकम करते हैं इस चीज को कि अगर जब भी कोई नई चीज आती है, नया टैलेंट आता है, नए कोई बात आती है, तो वो ऑलरेडी वेलकम करते हैं उस चीज का। वो बहुत बड़ा दिल है उनका। नवाजुद्दीन भाई, दूसरा सवाल मेरा आपसे है कि आपके एक्टिंग की पूरे हिंदी सिनेमा के दर्शक कायल है और कहते हैं कि केवल कदम ही नहीं, जब आप एक्टिंग करते हो तो केवल कदम ही नहीं, सांसें भी थम जाती है, कैसे कर लेते हो आप? ये तो मुझे भी पता नहीं कैसे कर लेता हूं। मैं भी ढूंढ रहा हूं, डिस्कवर कर रहा हूं कि कैसे हो जाते हैं। मुझे तो लगता है कि मैं जब भी कुछ करके आता हूं, बहुत सारी गलतियां नजर आती हैं उसमें कि यार ये कुछ ऐसा होना चाहिए था, वैसे कुछ, जैसे हर चीज में नजर आता है कुछ परफेक्शन होना चाहिए था लेकिन नहीं हो पाया, जो सोचा था जो वो वहां तक पहुंच नहीं पाया अभी, तो वो मुझे मालूम होती है। शायद बहुत सारे लोगों को नहीं मालूम होती लेकिन मुझे जरूर मालूम होती है। फॉर्मूला तो कुछ नहीं होता है, पुड़िया तो होती नहीं कि भाई लो और हो गए, बहुत बड़े बहुत अच्छा काम हो गया। ऑफकोर्स एक बड़े ब्रांड से जुड़ के रेस्पॉन्सिबिलिटी तो होती है, बहुत बड़ी रेस्पॉन्सिबिलिटी थी। मुझे लगता है कि वो इतना खूबसूरत एड बनाया है, उतना इंटरटेनिंग है और एट द सेम टाइम वो उस स्टैंडर्ड को भी मेंटेन किया है, तो मेरी जो मुझे जो करने के लिए दिया गया था मैंने कोशिश की। अब लेट्स सी, देखते हैं क्या होता है। तो कहते हैं ना, हजारों ख्वाहिशें ऐसी, हर ख्वाहिश पे दम निकले, ऐसा होता है। वो तो ख्वाहिशें, तो ख्वाहिशों का कोई एंड तो होता नहीं, वो तो एक पूरी हो जाए फिर दूसरी बना लेते हैं आप कि ये भी हो जाए, ये भी कर लूं, वो भी कर लूं। आई थिंक जो कर रहे हैं वो परफेक्ट होना चाहिए, बाकी तो खुद ब खुद आपके रास्ते में आती चली जाती हैं चीजें। या मिस्टर रिजू चुंझुनवाला, आई हैव गॉट अ क्वेश्चन विद यू। टॉकिंग अबाउट योर प्रीवियस ब्रांड एम्बेसडर्स लाइक सलमान एंड शाहरुख एंड ऑल दैट, वीरेंद्र सहवाग, दे यूज्ड टू हैव देयर ओन मैनरिज्म एंड They got the quite attractive persona. So in comparison to those brand ambassadors, what was that which prompted you to just bring up Nawazuddin Siddiqui, as he is very simple and he himself says in interviews that he is not at all good looking and all that, he doesn't has got that much attractive persona and all that. तो आप कह रहे हैं मेरे को तो persona इनका किसी से कम लगता नहीं है, लेकिन जब when you see him on screen and when you see what he's achieved, इनका persona आप किसी और से compare करें, चाहे वो कोई भी हो, आप जिनके भी नाम लिए उनसे कहीं भी, मेरे को तो 1% भी कम नहीं नजर आता भी। इनका इंपैक्ट देखे, इनका जो एक कमिटमेंट है जो एक सिनेमा को, और इनके जो एक पर्सनालिटी जो नजर आती है आपने स्क्रीन में देख के, मेरे को तो किसी से भी कम नहीं नजर आती। सो ये तो एक जो ब्रांड की आपने बात करी, वो एक अचीवमेंट के साथ हमने उसको जोड़ने की कोशिश करी है, चाहे वो सहवाग हो या सलमान खान हो या शाहरुख खान हो, तो अचीवमेंट के मामले में आज आप नवाजुद्दीन साहब से अगर देखेंगे तो कोई भी मेरे ख्याल से सेकेंड नंबर पे नहीं आएगा इनके। नवाज, या देखिए, इंडिया में जिस तरह की पॉपुलेशन है, मतलब अंडर 35 के कितने लोग हैं यहाँ पे, जिस तरह से रिटेल बढ़ रहा है यहाँ पे, नए नए मॉल्स सारे, मतलब दिल्ली बॉम्बे में नहीं छोड़ के सारे छोटे छोटे शहरों में, तो हमारी एक मयूर शूटिंग की एक खासियत रही है हमेशा से, पिछले 30 सालों से, जैसे मैंने कहा 29 स्टेट्स में मौजूद है, तो अब हर स्टेट में जब आपके एजेंट्स हो, होलसेलर हो, रिटेलर हो, उन्होंने अपना काम कर लिया, एडवर्टाइजमेंट बन गया है, अब कंपनी को अपना काम करना पड़ेगा कि कैसे नए नए प्रोडक्ट्स आप लाओ मार्केट में, जो यूथ के साथ उसमें जुड़ते हो, रेडी टू वेयर को आप लाओ, ताकि हमारा जो एक जो लेगेसी रही है 30 साल की, इसको कैसे हम अच्छे से इनकैश कर सके, उसके ऊपर अब अगले 1-2 साल ध्यान देने की बात है। तो आई थिंक कंपनी के तरफ से काफी हम अंदर में चेंजेस कर रहे हैं पिछले 5-6 महीनों में, नए नए कपड़े, नए टाइप की फिनिशेज और सब कुछ, उसका आपको देखने मिलेगा मेरे ख्याल से अगले 3-4 महीने, एडवर्टाइजमेंट और तब जब कंपनी का दोनों का एक ठीक से बैठेगा, तो अगले 3-4 महीने में मेरे ख्याल से काफी इम्पैक्ट इसका देखने मिल सकता है।
वो तो खैर डिपेंड करता है किस तरीके का मौका है उसके ऊपर, तो वो खुद ब खुद बॉडी लैंग्वेज चेंज हो जाती है ना। तो जैसे हम लोग फेस्टिवल्स में जाते हैं बाहर, कान फेस्टिवल या दूसरे फेस्टिवल्स होते हैं, तो ऑटोमेटिकली बॉडी लैंग्वेज एक चेंज हो ही जाती है। नवाज, जब आपको कान फिल्म फेस्टिवल में वॉक करना था, आपको डिजाइनर्स नहीं मिल रहे थे, लेकिन अब आप इतने बड़े मयूर शूटिंग के साथ में एसोसिएटेड हो, तो कैसा लगता है? ऑफकोर्स बहुत अच्छा लगता है। पहले डिजाइनर्स नहीं मिले थे, लेकिन आप अभी एसोसिएटेड हो इतने बड़े। ऑफकोर्स बहुत अच्छा लगता है कि एक वक्त था जब वो कान फेस्टिवल के लिए मैं डिजाइनर्स के पास खुद जा रहा था, तो मैंने जैसे बताया कि एक चेंज होता है, एक चेंज आता है। तो मैं जिस सिनेमा में भी जो चेंज हो रहा है बहुत, वही हमारे जैसे भी मतलब स्टार बनने लगे, हमारे जैसे लोग भी लोग उनकी फिल्में देखने आते हैं। और ये मॉडेस्टी में नहीं बोला, क्योंकि एक बहुत बड़ी पॉपुलेशन है, बहुत बड़ी जनरेशन है जो फिल्म देखने के लिए आती है, तो ये चेंज देख के खुशी होती है। ऑफकोर्स अब हम कह सकते सब डिजाइनर्स आपके पास आ रहे हैं। मैंने बताया ना, मुझे तो बहुत खुशी होती है। नवाज सर, डिजाइनर्स की भी पहली पसंद आप है और डायरेक्टर्स की भी, और ऑलरेडी यू हैव वर्क विद खान। अमिताभ जी ने कहा है कि एक फिल्म कर रहे हैं आप उनके साथ, और उन्होंने सामने से अप्रोच किया है कि मुझे फिल्म में नवाज चाहिए, तो कैन यू प्लीज कमेंट ऑन। मैं तो खैर बहुत ही फॉर्चुनेट हूँ कि उन्होंने, मैं खुद उनके साथ काम करना चाहता था, तो अब ऐसा कोइंसिडेंट हुआ है कि हम लोग अभी नेक्स्ट मंथ से फिल्म स्टार्ट कर देंगे, कैलकाटा में हम लोग शूट कर रहे हैं, तो बहुत बड़ी खुशी की बात है उनके साथ काम करना। हाय, माय क्वेश्चन इज टू मिस्टर झुनझुनवाला, ऑन योर राइट, व्हाई इज दिस प्रेशर ऑन बिग कॉर्पोरेट्स टू ऑलवेज टेक बॉलीवुड फेसेस टू सेल अ ब्रांड? समवेयर इट डिस्ट्रैक्ट्स यू फ्रॉम योर मेन वोकेशन? नहीं, एक्चुअली जब फिल्म आती है तो उसके लिए मैं टाइम निकाल लेता हूँ, उस मतलब फिल्म शुरू होने से पहले मैं 10-12-15 दिन ले लेता हूँ, उसमें कुछ नहीं करता हूँ मैं, तो डिस्ट्रक्शन होने का कोई सवाल ही नहीं होता। और जब फिल्म खत्म होती है तो उसके फिर दूसरी शुरू होती है, उसके बीच में गैप्स होते हैं काफी, तो उस बीच में मेंटली प्रिपेयर कर लेता हूँ मैं दूसरे, तो इससे डिस्ट्रक्शन नहीं आता बिल्कुल। फिल्म विद अमिताभ द वन डायरेक्टेड बाय सुजय घोष, ये रिभू डायरेक्ट कर रहे हैं, सुजय ने लिखी है वो। Your film with Vikas Bell, is it also starting anytime soon? नहीं नहीं, अभी उनके साथ ऐसा कोई, I don't know कहाँ से information आई है। Alright, thank you. कौन सा topic? नहीं, वो तो थोड़ी mistake हो गई होगी, otherwise उनके साथ अभी मेरा कोई project नहीं चल रहा है। Last question.